सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। जैसे ही दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा, साउंड नहीं आ रहा, आप किसी भी वीडियो को प्ले कर रहे हैं तो उसमें आपको आवाज़ नहीं आ रहा है, एंड किसी से भी बात करते हैं कॉल पर फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है, तो कैसे दोस्तों आप उसके ठीक कर सकते हैं एंड अपने फ़ोन को फिर से आवाज़ में कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए जरूर से देख लेना। तो गाइज़, आपके फ़ोन में आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में कुछ सेटिंग ख़राब हो जाता है जिससे वहाँ पर आपका आवाज़ ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर मैं 2 से 3 तरीका बताने वाला हूँ जिससे आपको करके आपका साउंड आ सकता है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर नीचे आ जाना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका जितने भी यहाँ पर आवाज़ होंगे जैसे कि मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, तो दोस्तों आपको क्या करना है सभी को यहाँ पर फुल कर लेना है। तो गाइस, यहाँ पर आपको क्या करना है सभी को यहाँ पर फुल कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप फुल कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन ऊपर मिल जाएगा, जैसे कि देख पाएंगे डू नॉट डिस्टर्ब, यहाँ पर सबसे ऊपर मिलता है। आपको इस पर क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन मिल रहा है डू नॉट डिस्टर्ब का, आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में शायद ये ऑन हो सकता है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसे ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद दोस्तों यहाँ से हमें बैक हो जाएंगे। अब दोस्तों बैक होने के बाद अब आपको फ़ोन में देखना है कि आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो आपको ट्राई करना है। अगर दोस्तों फिर भी आवाज़ नहीं आता है तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ऊपर आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको साइलेंट बटन मिल जाता है। साइलेंट यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि आपका फ़ोन साइलेंट तो नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर साइलेंट भी नहीं है तो आपको क्या करना है दोस्तों, एक बार फ़ोन को ऑन ऑफ कर लेना है, मतलब कि आपको अपने फ़ोन को बंद कर लेना है। बंद करने के बाद उसे चालू करेंगे, करने के बाद दोस्तों वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम के कारण ऐसे होता है, तो आप बंद करके चालू करेंगे तो आपका वो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको बंद करके चालू करने के बाद भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, तो सिंपली यहाँ पर आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। आने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सिस्टम सेटिंग्स, इस पर क्लिक कर लेना है दोस्तों। करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आ जाना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है बैकअप एंड रीसेट, इस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे नीचे मिल जाता है रीसेट फ़ोन, इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों क्या होता है कि आपके फ़ोन में जो सेटिंग होता है कुछ खराबी के कारण आपका आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो आपको क्या करना है, जो आपका सेटिंग है उसको रीसेट करना है। आपको फ़ोन को रीसेट नहीं करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको जो सेटिंग है उसको रीसेट करना है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे सेकंड नंबर पर रीसेट ऑल सेटिंग, इस पर आपको क्लिक करके आपका जो सेटिंग है उसको रीसेट कर देना है, उससे आपका आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर दोस्तों फिर भी नहीं आता है तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपका मोबाइल उसी में ख़राब है तो आपको ठीक करवाना होगा एंड उसी में आपका कोई प्रॉब्लम है तो दोस्तों इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं अगर इन सभी तरीके से हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबा देना।